अब एक ऐसी खबर जो हर उन माता पिता के लिए जरूरी है जो बच्चों को खांसी होने पर किसी कफ सिरप की शीशी से तुरंत दवाई पिला देते हैं, क्योंकि देश के 2 राज्यों से ऐसी खबरें आई हैं, जिसके बाद कफ सिरप वाला संकट डराने लगा। पिछले 23 दिनों में मध्य प्रदेश में 6 बच्चों की किडनी फेल होने से मौत हुई है। यह आशंका जताई जा रही है कि बच्चों की किडनी कफ सिरप की वजह से खराब हुई है, कफ सिरप की वजह से। अब इसकी जांच हो रही है। दूसरी तरफ राजस्थान में भी कई बच्चों की तबीयत बिगड़ने की वजह से कफ सिरप को माना जा रहा है।